morning and warm welcome to this webinar. Once again, thank you very much, all of you, for joining us from different parts of the globe to this great session. As you know, DXN is one of the largest direct selling company in the world now. Thousands and thousands of people have changed their lives through DXN system. Now it is proved that DXN is a powerful system. Brothers and sisters, if you want to swim, first you have to know how to swim. It's like as if you want to drive a car, first you have to know the technique of driving and how to drive a car. As a DXN member, our vision is to achieve the last position, DXN means Crown Ambassador. For this, we have to learn more and more, and we should learn from them who are already been succeed in this system. Today, we are eagerly waiting to learn from a great personality of DXN Globe, the person who is so favorite. I am very, very grateful and very, very happy to introduce the great personality in front of you. I will just go through his biodata. Started his profession as an engineer in the year 1992 in England with Rolls-Royce Indian Power Group, and later moved to UAE to join the ABB Power Division in 1992. Joined in the petroleum industry in Abu Dhabi, UAE as senior marketing engineer. While working in the above profession, joined in DXN in the year 2002. Despite of many challenges and hardness, became a strong pillar of instrumental in promoting health, wealth, and happiness vision of DXN within Middle East and Africa. Resigned from the petroleum profession in the year 2005 and decided to go full time with DXN. Traveled more than 60 countries and having network in more than 180 countries, mainly in Middle East, Africa, and Pakistan. A trainer, motivator, and a learner proud of achieving Crown Ambassador status in this fast growing MLM company like DXN. Please mute your sound, please. And one more thing is noted that the DXN was started from his flat in Abu Dhabi. He was the pioneer member of DXN in the Middle East. And also noted that in his team, there are six Crown Ambassador, Mr. Muhammad Fatmi Ghani, Mr. Ahmad Muhammad Al-Masadi, Mr. Jamal Masadi, Mr. Abdul Ali, Mrs. Shaika Turki Al-Amri, and Mrs. Amira Hammoud Al-Ayubi, six Crown Ambassador in his team. And 1.5 million members are there in his team. Let me take the pride, privilege, and pleasure to welcome the Crown Ambassador, Mr. A.B. Joseph. Mr. A.B. Joseph, good morning. The motivator, and the speaker, good morning to you, Crown Ambassador, you. Mr. A.B. Joseph. Welcome, sir. Please welcome. Thank you very much. Yes, sir. Mr. Mike, to mute Kuro Ragman, please. Mute your mic, please. Aapke sabke paas ye गुजारिश है आप माइक को म्यूट रखना क्योंकि आपके वजह से और दूसरे जो पार्टिसिपेंट है उसको तकलीफ होगा और स्पीकर को भी तकलीफ होगा प्लीज ओके सर थैंक यू वेरी मच
Thank you, Magu Raman. And it's a great honor and privilege to be with the appreciate, and I request that if you put your microphone in the mute, please, if you don't mind, then only my presentation will reach you, it will listen to you. Thank you very much for muting that one. Thank you. Mabur, once again, thank you for introducing me. And it's a great honor and privilege to be with you all once again. Namaskar, thank you very much. And I've been told that I should share the information message in Hindi language. I hope it's okay with you all. I'll try to give in Hindi presentation, but if there is any small misses are coming, slips are coming, please forgive me for that one. सबके लिए मेरा धन्यवाद. आज का मेरा प्रेजेंटेशन का टॉपिक है क्या, द गेटवे टू योर फ्यूचर सक्सेस. आपको भविष्य के लिए डीएक्सन के गाड़ी में आप बैठ के कैसे सवार कर सकते हैं और कैसे आप अपना मंजिल तक आप पहुंच सकते हैं. आज का हमारा टॉपिक यही है कि, और मैं ये विश्वास करता हूं कि जितना भी जो सुनने वाला लोग है, अपने भाई लोग है, आप हमारा भाषा आप समझ सकते हैं. अगर कोई इसमें कमी आ गया, दया करके हमको माफ कीजिएगा. ठीक है, इसका अब आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है. आप इसमें थोड़ा इसके बारे में जरा सोचना, विचार करना बहुत जरूरी है. एक गेटवे मतलब क्या है, आप हर लोग, हर आदमी लोग जो अभी सऊदी में जो पहुंचा हुए लोग हैं, अपना डीएक्सन का जो मीटिंग है, प्रोग्राम है, सुनने, प्लीज आपका माइक्रोफोन को आप म्यूट में डाल दीजिएगा, नहीं तो दूसरा लोगों को भी वो तकलीफ पड़ेगा. अब ये ऐसा एक अपॉर्चुनिटी है कि डीएक्सन का, कि हर आप लोग काम कर रहे हैं, हर कंपनी में काम कर रहे, कुछ लोग अपना खुद का बिजनेस कर रहे हैं, फिर भी इसका अलावा एक ऐसा जबरदस्त अपॉर्चुनिटी, एक मौका हमारा जिंदगी में आ गया है, हर लोगों का जिंदगी में आ गया है. ये डीएक्सन जैसे एक बहुत बढ़िया गाड़ी में, एक फाइव स्टार लग्जरियस गाड़ी में आप बैठ जाइए, आप एंजॉय कीजिएगा एक जर्नी, और आपका मंजिल तक आप पहुंच सकते हैं. मंजिल मतलब क्या है, आपका सक्सेस का मंजिल जो है, इसके बारे में हम लोग कुछ सोच करेंगे, विचार करेंगे. हमारा जो आगे का कुछ स्लाइड्स है, ये हमारा कोशिश ये रहेगा कि आपको समझाने के लिए हमारा डीएक्सन के साथ हमारा ताल्लुक और हमारा एक्सपीरियंस था. अभी 18 साल से ऊपर हो गया, और मैं ऐसा एक मौका का अपॉर्चुनिटी, शुरू से मुझे मालूम पड़ गया कि इसका पॉसिबिलिटीज, इसके जो इसका जो अपॉर्चुनिटी क्या है, और इसका अगर हम अपना जिंदगी में ये अपॉर्चुनिटी को अगर हम जोड़ देगा, तो क्या हमको इसका मंजिल तक हम पहुंच सकते हैं, ताकि हम और किसी के लिए, और किसी कंपनी के लिए, और किसी बॉस के लिए जिंदगी भर नौकरी करके, जिंदगी भर मेहनत करके, बस एक दिन को हमको बाय बाय करने का बस वही है क्या, ये डीएक्सन हम क्या दे सकते हैं हमारे जिंदगी में. बस एक छोटा सा एक सोच, विचार और एक निर्णय. एक निर्णय ऐसे एक ही थी, बहुत सारे लोग सोचेंगे इसके बारे में, ड्रीम करते हैं, बहुत सारे लोग उसका बिजनेस के बारे में सुनेगा, मगर निर्णय लेके उसके साथ चलने वाला बहुत कम है. आपको भी उसका एक्सपीरियंस होगा, बहुत सारे लोगों को आप इन्वाइट करते होगा, फिर भी आपके साथ चलने के लिए, आपके लीडरशिप को मानने के लिए वो थोड़ा उसको तकलीफ होगा, इसलिए कि वो समझ नहीं सकते ये बिजनेस का डेप्थ क्या है, ये कितना ज्यादा इसका अहमियत है, ये उसको मालूम नहीं पड़ता, इसलिए कभी कभी वो पीछे हट जाता, कभी कभी थोड़ा देर इसमें रजिस्ट्रेशन होके आपको निकल चले जाता. कुछ लोग आपके साथ चले, फिर भी वो मंजिल तक पहुंचने के लिए जो है ना, उसका अंदर का जो क्षमता है, हिम्मत है, वो आपको देखना पड़ेगा. उसको क्यों हो एक जर्नी, आपके साथ एक जर्नी करने का जरूरत क्या है, हम देखेंगे आगे कुछ स्लाइड्स. ये हमको कैसे ये मौका हमको मिला, एक सेकंड,
ये हमको आगे बढ़ने के लिए एक छोटा सा स्लाइड में मैं आपको बता रहा हूं. ए वेरी सक्सेस स्टोरी स्टार्ट्स विद द ड्रीम. 18 साल पहले, नहीं तो 15 साल पहले, जब एक साल पहले, दो साल पहले, कोई भी जब डीएक्सएन जैसे डायरेक्ट सेलिंग या मल्टी लेवल मार्केटिंग कंपनी जब ज्वाइन हो जाता, उसको मालूम नहीं पड़ता कि इसका यात्रा, इसका जो जर्नी जो आता है वो उसको उसका जिंदगी का ड्रीम तक, मंजिल तक लेके जा सकता. कोई भी नहीं बिलीव नहीं करते इसको. इसलिए कि आज हम इसके बारे में सोचेंगे. आपने तो एक गाड़ी में तो बैठ गया डीएक्सएन का, देखेंगे ये गाड़ी कहां तक जाएंगे और आपका जिंदगी का, आपका परिवार का, आपका नेबरहुड का, आपका दोस्तों का उम्मीदों पूरा हम पूरा कर सकते हैं या सक्सेस हो सकते हैं, इसके बारे में हम सोच विचार करेंगे. हमारा भी जर्नी भी वैसे था, ना अच्छा नौकरी थे, फिर भी हमने इसको एक छोटा सा एक इन्वेस्टमेंट था कि प्रोडक्ट खरीदने का, मे भी वो हमारा साथ, हमारे आदमी के साथ इसको लगा दिया, एक निर्णय ले लिया, हम देखेंगे इसका एक कहां तक ये बिजनेस जाएगा और इसमें खेल क्या है इतना, जैसे कि ग्लोबल ये बिजनेस को जाने के लिए उसके बारे में इसका ये वहां तक पहुंचने से पहले हम एक स्लाइड देखेंगे. वो है अपना सीईओ डाटो डॉक्टर लिम स्यूजिन. एक बहुत बड़ा ग्रेट विशनरी था वो. 1993 में जब ये बिजनेस चालू किए थे उसका एक लक्ष्य था, उसका एक विजन था कि ये सिर्फ पैसा कमाने का लक्ष्य नहीं था. ऐसा नहीं कि ये मल्टी लेवल मार्केट बिजनेस चुन लेंगे, बस उसी डायरेक्शन में अपना बिजनेस उसको बढ़ा देंगे, नहीं, वो उसका लक्ष्य वो नहीं था. उसका लक्ष्य ये था कि वो एक मशरूम प्रोड्यूसर है, वो एक प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने वाला एक मैन्युफैक्चरर है, प्रोडक्ट प्रोड्यूसर है. मगर वो प्रोड्यूस प्रोडक्ट जो है उसका जो डेवलप जो किया प्रोडक्ट जो है, बस उसके एक ही लक्ष्य था कि हर आदमी के पास, हर आदमी के पास एक प्रोडक्ट आज नहीं तो कल पहुंचना चाहिए. वो प्रोडक्ट लेके जाने के लिए, पहुंचाने के लिए उसने एक मीडिया चुन लिया. वो एक मार्केटिंग मीडिया है कि वर्ड ऑफ माउथ रेफर, नहीं तो डायरेक्ट सेलिंग कंसेप्ट. बस प्रोडक्ट तो उसका एकदम जबरदस्त प्रोडक्ट था, मगर वो हर लोगों के पास, परवाह नहीं है वो अमीर हो, मिडिल क्लास का हो, वो गरीब रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं, एक प्रोडक्ट उसके घर में पहुंचना चाहिए, उसकी जिंदगी में वो पहुंचना चाहिए. बस सिर्फ उसी के लिए उसका एक विजन था कि डायरेक्ट सेलिंग कंसेप्ट उसने अपना ले लिया. वो डायरेक्ट सेलिंग की तरफ से जो है ना, उसपे एक ड्रीम था, विजन था. वो एक अच्छा ट्रेनर थे, अच्छा पढ़ा लिखा आदमी, इतना बड़ा एक इंस्टीट्यूट से उसने एजुकेशन कंप्लीट किया. उसके बाद में एक बिजनेस में उसने एक प्रोडक्ट खरीदने ज्ञान ऑर्डर में जैसे प्रोडक्ट को जो है ना उसका फार्म में, उसका फैक्ट्री में प्रोड्यूस करना चालू किया. और उसका जो मीडिया उसने जो सिलेक्ट किया वही था कि डायरेक्ट सेलिंग कंसेप्ट, जैसे कि ये प्रोडक्ट आपके पास पहुंचने के बाद में आप इसको इस्तेमाल करो, अपना दोस्त लोगों को, नहीं तो रिश्तेदार को एक प्रोडक्ट पहुंचा दो. बस सिर्फ अगर इसके बीच में जो भी मुनाफा आता है हम बांट लेंगे, कंपनी और एक जो प्रमोट जो करता है कंज्यूमर बांट देंगे. और उसका ये भी निर्णय यही थे कि इसके बारे में उसने कोई एडवर्टाइजमेंट टेलीविजन रेडियो मीडिया इसका माध्यम से कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं करेगा. उसमें से जो बचाएगा जो पैसा, उसको जो सेविंग जो करेगा जो पैसा, बस वो प्रोडक्ट का जो प्रमोट करने वाला जो बीच में है उसको उसने शेयर करेगा. कोई था इसका विजन, एक ग्रेट विजनरी, एक कोच एंड एक हम्बल लीडर. उसका स्ट्रैटेजी, उसका प्लान, उसका विजन इतना सक्सेस हो गया कि शुरू में उतना बस वो इतना सोचते थे बस हम 10 कंट्री में लेके जाएंगे, 20 कंट्री में लेके जाएंगे. अभी 180 200 कंट्री के ऊपर ये प्रोडक्ट को पहुंच गया, बहुत सारे कंट्री में, मुल्क में तो अपना खुद का ऑफिस हो गया. इतना हजारों हजारों लोगों का लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन, जिंदगी को बदल दिया उसने, गरीब को अमीर बना दिया, अनहेल्थी को हेल्थी बना दिया. और जो ड्रीम जो करता है उसको सक्सेस तक उसने ले पहुंच किया. इज एन हम्बल लीडर.
अगर हम उसको फॉलो करेगा, बस जैसे सिर्फ फॉलो करो, सिर्फ डुप्लीकेट करो, हर आदमी आज ये मीटिंग जो सुनने वाला, हर आदमी बस हम चाहे गरीब रहने दो, मिडिल क्लास का रहने दो, अमीर रहने दो, बट इफ यू आर डेडिकेटिंग योर सेल्फ इन टू दिस बिजनेस, आपको ये बिजनेस में अगर आप कमिट करेगा, निर्णय लेगा, देन डेफिनेटली यू आर गोइंग टू बिकम सक्सेसफुल थ्रू दिस बिजनेस. Let us see some of the next slides. कुछ अगले के हम slides के बारे में हम सोचेंगे कैसे हम success हो पाएंगे. Success मतलब क्या है? Successful network मतलब है कि पहले हमको कि company के बारे में जानना है, product के बारे में जानना है, product का इस्तेमाल करना है, कि product of the product बनना है हमको, और इसको हम दूसरा लोगों को share करना है. Share करना मतलब आपका product share करने की जरूरत नहीं है. आपका जो नॉलेज, आपका ये बिजनेस के जरिए आपको जो मिला, जो एक्सपीरियंस, आप शेयर कर लो, आप सक्सेस हो जाएंगे ऑटोमेटिकली. सक्सेस मतलब आसान से वो सक्सेस मंजिल हम कोई भी नहीं पहुंचेंगे. एक दिन में ऐसा कोई भी दुनिया में सक्सेस नहीं हुआ, एक महीने में कोई भी सक्सेस नहीं हुआ, 5 साल में भी सक्सेस नहीं होता. एक सक्सेस मतलब जिंदगी भर का एक जर्नी. वो जर्नी अगर आपको समझना है, डेफिनेटली उसका अंदर क्या है, सक्सेस का अंदर, उसको भी आपको समझना बहुत जरूरी है. इसलिए आपको अपना आपको ये सब्जेक्ट के ऊपर, ये बिजनेस के अंदर आपको डेडिकेट करना होगा, एक कमिटमेंट आपको लेना होगा. आज थोड़ा आपको हार्ड वर्क करना है. आपका नौकरी छोड़ने की कोई जरूरत नहीं है. उधर तो आप 8 घंटा 10 घंटा काम कर रहे हैं, बस वो नौकरी के छोड़ने की कोई जरूरत नहीं है. उसके साथ में जैसे मैंने चालू किया 18 साल पहले, हमारा इंजीनियरिंग प्रोफेशन के साथ, बिजनेस के साथ मैंने एमबीएसएन को अपना लिया. अब मैंने डिसाइड कर लिया, यस डेफिनेटली हम इसमें थोड़ा मेहनत करेंगे. और नेक्स्ट क्या है, गुड हैबिट आपको होना बहुत जरूरी है. हैबिट मतलब क्या है, कंपनी जो प्रोडक्ट जो प्रोड्यूस कर रहा है, वो प्रोडक्ट को आपको इस्तेमाल करना होगा. अगर आप प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं करेगा, आपको मालूम नहीं पड़ेगा ये प्रोडक्ट का इनसाइड में क्या है, एक क्या बेनिफिट आपको दे सकता है, वो आपको मालूम नहीं पड़ेगा. इसलिए प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना, यूज करना बहुत जरूरी है. नेक्स्ट पॉइंट है कि कुछ आपको सैक्रिफाइस करना पड़ेगा. सैक्रिफाइस मतलब क्या है, आपका जो अच्छा वक्त है, आपने जो आज जो सोचा है आपके बारे में, आपका परिवार के बारे में, आपको बड़ा घर है, अच्छा परिवार है, अच्छा सब कुछ है, आज जो जो आपने जो बड़ा समझ के जो अपनाया, जो हर कुछ चीज है, उसमें से थोड़ा वक्त आप इसके लिए सैक्रिफाइस करना होगा बिजनेस के लिए. अगर आप बिजनेस के लिए सैक्रिफाइस नहीं करेगा, आपका टाइम उसके लिए सैक्रिफाइस नहीं करेगा, आपका एफर्ट उसमें नहीं डालेगा, तो आप उसका रिजल्ट मिलना बहुत मुश्किल. कोई भी बिजनेस में अगर आप सक्सेस होना है, जिंदगी में सक्सेस होना है, सैक्रिफाइस बहुत जरूरी है. और नेक्स्ट है कि कभी कभी फेलियर होने के चांसेस भी बहुत है. फेलियर मतलब क्या है, आपने ज्यादा पैसे इसमें इन्वेस्ट नहीं किया, बड़ा फैक्ट्री आपने नहीं खोला, बड़ा स्टॉक आपने खरीदा नहीं है, फिर क्या है आपका जो फेलियर होने के चांसेस, फेलियर रहेगी छोटा छोटा जो फेलियर्स. कभी कभी आप प्रोडक्ट को आप दूसरों को, अपना दोस्तों को, परिवार को, किसी को आप इंट्रोड्यूस करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, हो सकता है वो बोलेगा आपको ना, हो सकता है 1 महीना 2 महीना 3 महीने के बाद में वो खरीदेगा, मगर शुरू में वो आपको डिसअपॉइंट करने का चांसेस है. इसको हम छोटे छोटे फेलियर बोलते हैं. और परसिस्टेंस मतलब है कि इसमें टिकते रहना, ये बिजनेस के साथ जोड़ते रहना हमेशा, ये बहुत जरूरी है. आपको डेडिकेशन होना, थोड़ा हार्डवर्क होना, आपको अच्छा हैबिट, प्रोडक्ट इस्तेमाल करने का हैबिट आपको होना जरूरी है, थोड़ा टाइम आपको इसमें सैक्रिफाइस करना है. कभी कभी फेलियर आने में, पराजित होने के चांसेस कभी कभी आता है, मगर वो पराजित परमानेंट नहीं है. कोई भी आदमी अपना जिंदगी में जो सक्सेस हुआ है, उसने उसका जिंदगी में बहुत बार फेलियर हुआ है. वो हर आदमी के जिंदगी में, कभी वो आप एडमिट करेगा, कभी नहीं करेगा, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. मगर हर आदमी जो सक्सेसफुल हुआ है, उसका जिंदगी में कहीं ना कहीं कभी कभी उसने फेल हुआ है. ऐसा कोई नहीं है दुनिया में सिर्फ और सक्सेस ही सक्सेस देखा हुआ, ऐसा कोई भी नहीं. इसलिए छोटा छोटा जो फेलियर जो होता है, बस
वो आपको एक अच्छा लेसन सिखाएगा, ट्रेनिंग देगा आपको, अच्छा आपको एक्सपीरियंस मिलेगा। और नेक्स्ट परसिस्टेंस, मतलब ये बिजनेस के साथ जोड़ते रहना बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं है कि आपने एक महीने के लिए ट्राई किया बस आपने छोड़ के बस चले गया, नहीं, एक महीने में कोई भी सक्सेस नहीं हो जाएगा, छह महीने में कोई भी सक्सेस नहीं होगा। ये सक्सेस एक जर्नी है, एक यात्रा है, इसलिए आपको थोड़ा टाइम उसके लिए अलाउ करना बहुत जरूरी है। हो सकता है आप बिजी होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब आप फ्री हो जाएगा वापस आ जाओ, अगेन आप चालू कर लो, मगर कभी छोड़ने का नहीं है। अगर एक बार आप छोड़ देगा, एक बार आप क्विट करेगा, एंड देन यू विल नेवर बी एबल टू कम बैक, आप कभी भी उसमें वापस नहीं आ सकते, इसलिए कि आपके हाथ से बिजनेस छूट जाएगा। इसलिए कि कभी अगर आप स्लो है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, चिंता करने का कोई जरूरत नहीं, मगर छोड़ने का नहीं है करने। इसलिए कि ये सक्सेस बाहर जो सक्सेस जो आप दिखते हैं, और सक्सेस में जो है ना उसके जो ग्लिटरिंग, उसका जो शोभा जो होता है वो बहुत कम होता है, मगर उस सक्सेस का नीचे पीछे बहुत से मुश्किलें तकलीफ है उठाने के बाद में आप सक्सेस के मंजिल में पहुंचेंगे। मगर डीएक्सएम का सिस्टम, डीएक्सएम के बिजनेस इतना बढ़िया सिस्टम ना डॉक्टर लिम जियो जी ने बनाया कि थोड़ा भी आप टिकते रहेगा, थोड़ा भी टाइम आप इसमें इन्वेस्ट करेगा, बस आप सक्सेस ही सक्सेस हो जाएंगे। तो हमारा एक्सपीरियंस है, हम शेयरिंग विद यू। प्लीज गो टू द नेक्स्ट स्लाइड एंड सी दैट वन। कुछ दुनिया में जो बड़े बड़े लोग जो है, ये एक्सपीरियंस लोग है, उसके जो कुछ एक्सपीरियंस है। इफ यू फेल, अगर हम हार भी हो जाएंगे, नेवर गिव अप, कभी छोड़ने का नहीं है। बिकॉज फेल मीन्स, हारना मतलब है कि फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग, आपका लर्निंग सीखने का उसका शुरुआत है फेलिंग मतलब, एंड दिस नॉट द एंड। एंड मतलब खत्म हो गया, खलास हो गया, ऐसा नहीं है। इसका मतलब है एफर्ट नेवर डाइज, आपका जो कोशिश है बस वो कभी खत्म नहीं होता, बस कोशिश करते रहना, आज नहीं तो कल आप मंजिल में पहुंच जाएंगे जरूर, कोई डाउट नहीं उसका। इसलिए देखो इतना अनुभव लोग है, इसलिए कि हमारा बिजनेस जब आप लोग 100-200 लोगों के साथ, नया कंस्यूमर को, नया मेंबर को, नया लोगों के साथ आप जब मिलते हैं, एक बिजनेस का स्ट्रैटेजी आपको बनाना है। स्ट्रैटेजी मतलब क्या है, आपका स्ट्रेंथ क्या है बिजनेस में, स्ट्रेंथ मतलब आपका आपका पॉजिटिव थिंग्स क्या क्या चीज है इसमें। इसका मतलब आपको बस आपको प्रेजेंटेशन देने के लिए बहुत बढ़िया आपका कैपेसिटी है, भाषा आपका बहुत बढ़िया है, बस आपका लोगों को जमा करना बहुत आप अच्छा एक कोऑर्डिनेटर है, आप कंप्यूटर ऑपरेट करने का अच्छा क्षमता है आपका अंदर, ऐसा जो आपका अंदर कुछ क्षमता है, स्ट्रेंथ है, उस स्ट्रेंथ को आप एकदम जोरदार पकड़ना, यस दिस इज माई स्ट्रेंथ। और हमारा कुछ वीकनेस भी होगा, वीकनेस क्या है, हो सकता है हमको अच्छा बात करने नहीं आता, हो सकता है हमको अच्छा प्रेजेंटेशन देने नहीं आता, हो सकता है हमको लोगों को बुलाने नहीं आता, हमारे पास पैसा नहीं है, सब थोड़ा कुछ कुछ ना कुछ हमारा वीकनेस भी पड़ जाता। इसका अलावा अपॉर्चुनिटी भी है इसका अंदर, इसको बोलता सोट एनालिसिस, स्ट्रेंथ वीकनेस और अपॉर्चुनिटी और थ्रेट। थ्रेट मतलब क्या है, कॉम्पिटिशन, आगे क्या होने वाला है, कैसे बिजनेस को मैनेज करना, कहां पर फेलियर होने के चांसेस है, कैसे इसको आगे लेके जाना है, कितना लोगों को एक बिजनेस के बारे में समझाना है, ताकि हमको हर महीने $1,000, $2,000, $5,000 हमको हर महीने हम मिल सकते हैं। इसलिए कि जो एरिया में जो आपको कमियां हैं, प्रॉब्लम्स आप फेस करने का चांसेस है, उसको आपको ओवरकम करना है। अगर आपको खुद ओवरकम करने में डिले हो जाता, देर हो जाता, बस आप आपका अपलाइन को आप पूछ लो, आपका अच्छा लीडर को आपके जो ग्रुप में, नहीं तो आपका जो आपका नियर बाई आपका टाउन में जो अच्छा लीडर है डीएक्सएम का, उससे आप बात कर लो, या आपको ऐसे एक प्रॉब्लम है, हमारा बिजनेस आगे नहीं बढ़ रहा, हमें क्या करना चाहिए, अब डेफिनेट। इसलिए उसको बोलता हूँ स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी और थ्रेट्स। ये बिजनेस, हर बिजनेस में एक चार पॉइंट उसके बारे में इवेल्युएट किया जाता है, हर बिजनेस का अंदर, हर बिजनेस का अंदर, आपका घर में भी हो सकता है,
आपका गोल स्ट्रेंथ क्या है, आपका वीकनेस क्या है, आपका अपॉर्चुनिटी क्या है, आपका थ्रेट्स क्या है, इसके बारे में आप आपके घर में भी आप इवैल्यूएट कर सकते हैं, आपका कंपनी में भी आप देख सकते हैं। तो इसलिए कि आपको एक बिजनेस को अब बिजनेस जैसे आपको मानना चाहिए, एक बिजनेस को एक बिजनेस जैसे संभालना चाहिए आपको। तो ऐसा अगर आप करेगा तो आपका प्रॉब्लम्स को ओवरकम करके आपको जहां पर आपका स्ट्रेंथ है, जहां पर आपका अपॉर्चुनिटी है, उसको मिल चुके आपको जो है बिजनेस को बहुत जल्दी आगे ले जा सकता। सो दैट सक्सेस इज डेफिनेटली पॉसिबल। सक्सेस होना आपको मंजिल तक, ड्रीम पे जो मंजिल तक पहुंचना आसान आपको पड़ेगा। मगर कभी ये नहीं सोचना कि एक 3 महीना, 6 महीना, 1 साल का एक जर्नी है। नहीं है, हम जिंदगी भर हम यात्रा करेंगे, जर्नी करेंगे, कोई मुश्किल नहीं है। दुनिया में इतना साला मुल्क से 180 कंट्रीज से जहां कहां कहां डीएक्सएम का बिजनेस पहुंच गया, वहां पर हम पहुंचेंगे टीएसएफ के जरिए कंपनी की तरफ से। वो पूरा हमको फैसिलिटी उसको सपोर्ट करके दे देगा, सो दैट वी कैन ट्रैवल एंड गो एंड सी द पीपल, देन वी कैन डेवलप द बिजनेस। वहां पर जाके अपना बिजनेस को हम बड़ा कर सकते हैं। तो आगे हम थोड़ा आगे देखेंगे कैसे नेटवर्क बिजनेस को आगे बढ़ाना है, कैसे आप बिजनेस से सक्सेस होना चाहिए। नेक्स्ट, ये बिजनेस को जब तक आप प्रमोट नहीं करेगा, आपका बिजनेस आपका छोटा टाउन से आपका नेबरहुड में आपका नेबर्स जो है उसके पास पहुंचेगा नहीं, आपका नेबर से जो है नेक्स्ट स्टेट तक आपका पहुंचेगा नहीं, नेक्स्ट स्टेट से कंट्री तक आपको पहुंचेगा नहीं, दूसरा मुल्क में ये बिजनेस पहुंचेगा नहीं। इसलिए कि क्या करना पड़ेगा, आपको बिजनेस को प्रमोट करना पड़ेगा। बिजनेस मतलब क्या है, बिजनेस मतलब एक वर्ड नहीं है बिजनेस। बिजनेस के अंदर बहुत सारे इंग्रीडियंट है। एक पहला इंग्रीडियंट एक प्रोडक्ट है, एक प्रोडक्ट को आप इस्तेमाल करना चाहिए और प्रोडक्ट को आप प्रमोट करना चाहिए। जब तक आप प्रोडक्ट प्रमोट नहीं करेगा, आपका इनकम आमदनी आपका नहीं होगा। इसलिए कि प्रोडक्ट इस्तेमाल करना और प्रोडक्ट को प्रमोट करना, प्रोडक्ट जब आपका प्रमोट होगा, दूसरा लोग इस्तेमाल करना चालू करेगा, इसका मतलब है कि आपका पॉइंट्स पीवी मूविंग हो जाएगा। जब आपका पीवी आगे हो जाएगा, आपका बोनस एकदम तगड़ा हो जाएगा। जब आपका बोनस तगड़ा कंटिन्यूस हो जाएगा, आपका स्टेटस बदलेगा, आप टीएसएपी के लिए क्वालिफाई हो जाएगा, स्टार डायमंड से लेके क्राउन डायमंड से लेके क्राउन पहुंचने के बहुत रास्ता आपको साफ हो जाएगा। इसलिए प्रोडक्ट को प्रमोट करना और पीपल को प्रमोट करना, पीपल मतलब आपका साथ जो लोग है, आपका साथ जो लोग है, आपका नियर स्टॉकिस्ट है, आपका कंपनी है, उसको आपको प्रमोट करना चाहिए। कभी भी नेगेटिविटी नहीं बोलना, प्रोडक्ट के बारे में खराब चीज नहीं बोलना, कंपनी के बारे में खराब चीज नहीं बोलना। अगर आपका दोस्त अच्छा बिजनेस कर रहा है, उसके बारे में कभी भी नेगेटिव थिंग्स नहीं बोलना, हमेशा अच्छा चीज बोल दीजिएगा कंपनी के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में, लोगों के बारे में। इवेंट्स, इवेंट्स मतलब क्या है, आपने वहां पर मीटिंग तैयार कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों को आप इनवाइट कर रहे हैं, उसके लिए आप थोड़ा लीडरशिप रोल लीजिए और लोगों को वहां पर बुलाइए। इसके बाद ऑर्गेनाइजिंग द इवेंट्स, जैसे अपना मजबूर जो कर रहा है वो बहुत मेहनत कर रहा है उसके पीछे, यह कि आप समझ सकते हैं इंटरनेशनली आपका जो इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज है डीएक्सएम और इंटरनेशनल मार्केटिंग के बारे में, ताकि आप सब लोग समझ सकते हैं। सिस्टम को, द सिस्टम को आप प्रमोट करना चाहिए। सिस्टम मतलब क्या है, कंपनी प्रोडक्ट एंड मार्केटिंग प्लान एंड कम्युनिकेशन प्लान, ये तीनों चीज को साथ करना चाहिए। कंपनी को एकदम बढ़िया तरीके से आपको प्रमोट करना चाहिए, जैसे कि दूसरा कंपनी के साथ कभी भी आप इक्वल मत करो। ऐसे कि कभी जब आपका डीएक्सएम का बिजनेस जब आप कर रहा है, दूसरा कंपनी को उसके बीच में लेके कभी आने का नहीं, जरूरत नहीं है। कभी भी अपना कंपनी के प्रोडक्ट और अपना सिस्टम अपना लोगों को दूसरा कंपनी के लोगों को आगे आपको नीचे करके दिखाने का कभी भी कोशिश नहीं करना। से कंपनी को हमेशा प्रमोट करो और आपका अपलाइन को आप प्रमोट करो और क्रॉस लाइन को भी आप प्रमोट करो। इसका मतलब क्या है, जब आप आपका अपलाइन को प्रमोट करेगा वो खुश हो जाएगा, आपका नॉलेज बढ़ेगा। जैसे वो कर रहे हैं, आपका डाउनलाइन टीम मेंबर्स आपको भी आगे प्रमोट करेंगे।
कैसे आप क्रॉसलाइन को, क्रॉसलाइन मतलब क्या है, दूसरा ग्रुप का जो लोग है डिक्सन के अंदर, दूसरा भी बहुत सारे ग्रुप लोग काम कर रहे हैं उसको भी आप प्रमोट कर लो, उसका अच्छा प्रेजेंटेशन है, उसका अच्छा जानकारी है नोट प्रोडक्ट के बारे में, ऐसा जो इन्फॉर्मेशन है, उसका जो स्टेटस होता है उसको आप इज्जत दे दो, रेस्पेक्ट दे दो, कि कल ये सेम चीज आपको भी जिंदगी में भी आने वाला है. सो व्हाट यू डू इज प्रमोट एवरीबॉडी. तो इसका जो सक्सेस जो रिएक्शन में जो होता है, हर चीज को लोकली स्टेट वाइज नहीं तो कंट्री वाइज नहीं तो वर्ल्ड में जो जो प्रमोट करेगा वो बिगेस्ट नेटवर्कर बन जाता है. जब तक आप कंपनी को प्रमोट नहीं करेगा, आपका प्रोडक्ट को प्रमोट नहीं करेगा, आपका बिजनेस आगे बढ़ने का क्षमता बहुत कम है. इसलिए कि आपका लीडरशिप रोल लेना बहुत जरूरी है. इसमें थोड़ा पेनफुल चीज है. इसलिए हर चीज को प्रमोट कर लो. आपका जो साथ में जो लोग है हर आदमी को, हो सकता कभी कभी वो नेगेटिव बोलता होगा मगर उसको समझाओ, बट टेक अलोंग विथ यू, आपका साथ उसको लेके जाओ, सो दैट ही ऑल्सो कैन ग्रो. आपको देख के जो आपका टीम मेंबर्स आगे बढ़ना चाहिए, ऐसा आगे बढ़ना चाहिए कि आपसे बढ़कर आपसे बढ़िया लीडर्स बनना चाहिए. इसलिए कि हमारा ग्रुप में आज 5-6 क्राउन एम्बेसडर बन गया. इसलिए कि हम हर आदमी के अंदर वो इतना ही क्षमता है कि हर आदमी जो डीएक्सएन में जो ज्वाइन होता है वो सक्सेस होने का, क्राउन एम्बेसडर होने का क्षमता उसका अंदर है. ऐसा एक बढ़िया जबरदस्त सिस्टम डॉक्टर लिंग जीवजन ने डिजाइन किया हुआ है. हर आदमी रेस्पेक्टिव ऑफ उसका, उसको क्या नौकरी है, क्या एजुकेशन है, मिडिल क्लास है, अपर क्लास है, कुछ देखने का कोई डर जरूरत नहीं है. बस आप हर चीज को प्रमोट कर लो एंड यू इवेंचुअली यू विल बिकम द सक्सेसफुल पर्सन इन डीएक्सएन. डीएक्सएन के अंदर आप सक्सेस डेफिनेटली आप हो जाएंगे. सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. अभी देखो 220 2020 तो चले गया, बस सिर्फ एक महीना बच गया. कितना साल हो गया आप डीएक्सएन में ज्वाइन हो गए, कितना महीना हो गया आप डीएक्सएन में ज्वाइन हो गए और कितना महीना बच गया ये साल गुजरने में. अभी आपको आज निर्णय लेना होगा, हम 2021 में 2021 में हम क्या होने वाला है, क्या स्टेटस में हम पहुंचने वाला है, कितना लोगों को हमारा साथ सक्सेसफुल होकर सक्सेसफुल स्टेटस में लेके जाना है, हमारा और हमारे ग्रुप का स्टेटस क्या होना चाहिए, हमारा और हमारे ग्रुप का इनकम क्या होना चाहिए, कितना देश में हमारा नेटवर्क पहुंचना चाहिए, इसके बारे में आपको एक प्लानिंग करना बहुत जरूरी है. इसलिए बोलता हूं सेटिंग द गोल्स, अचीवेबल गोल्स, जो हो सकता है, जो पॉसिबल है, और गोल को आपको सेट करना बहुत जरूरी है. बस सिर्फ एक महीना बच गया ये साल के लिए. हो सकता है 2019 में आपने कुछ निर्णय लिया होगा, हम 2020 में हम बनेंगे क्राउन डायमंड, नहीं तो हम बनेंगे क्राउन एम्बेसडर. कोई प्रॉब्लम नहीं, ये आपका एक जर्नी है, सक्सेस की तरफ आपका एक जर्नी है. हो सकता है आपके दोस्त लोग, कुछ लोग अभी अभी नया नया डीएक्सएन में ज्वाइन हो गया होगा, अगर ज्वाइन हो गए तो सबको हमारा तरफ से मैं उसको वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं. ये एक इतना बढ़िया डिसीजन आपने लिया है, आप कोशिश करो, आप डेफिनेटली आप सक्सेस हो जाएंगे बिजनेस में. आपके अंदर क्षमता होना चाहिए, वो एक पेशेंस होना चाहिए कि इसका रिजल्ट देखने का, सक्सेस जो पहुंचते हैं वो वर्ल्ड का आखिरी तक पहुंचने का वो क्षमता और पेशेंस आपके अंदर होना चाहिए, बस और कुछ नहीं है. अगर हम 18 साल ये बिजनेस के अंदर टिक सकता है तो आप 18 महीना से टिक सकता ना. अगर जो आदमी 18 महीना टिक सकता है वो जिंदगी भर डीएक्सएन का अंदर टिकेगा. सॉरी. जो आदमी एक बार स्टेटस और ट्रैवल इंसेंटिव का जो टेस्ट ले लेगा बस वो जिंदगी भर डीएक्सएन का अंदर टिकेगा. वो इसलिए डीएक्सएन से बढ़िया कंपनी दुनिया में मिलना बहुत मुश्किल है,
बहुत सारे अच्छा कंपनी है दुनिया में, मगर डीएक्सएन उसमें से सबसे बढ़िया कंपनी है। इसके अंदर इतना अपॉर्चुनिटी है, इतना चांसेस है, बस आपको खुद मालूम है आपको मुलुक से कितना लोग सक्सेस का मंजिल गोल तक पहुंच गया ऑलरेडी, कितना लोग, क्या बैकग्राउंड, क्या था उसका क्वालिफिकेशन, क्या थे उसका इनकम शुरू में, कितना साल उसने बिजनेस में टिक गया, आज उसका स्टेटस क्या है, आज उसका लाइफ स्टाइल क्या है। बस एक निर्णय ले लिया, बिजनेस के साथ उसने स्टिक किया, कभी क्विट नहीं किया, कभी दूसरों को खींच के नीचे निकले के नहीं आए, हमेशा लोगों को प्रमोट किया, और आज उसका स्टेटस क्या है, बस सेम अपॉर्चुनिटी आप और आपका दोस्त लोग आपका टीम मेंबर्स को है। इसलिए कृपा करके ये बिजनेस को कभी नहीं छोड़ना, आज नहीं तो कल आप डेफिनेटली आप पहुंचेंगे। सो हम कोशिश करेंगे कि 2021 के लिए एक महीना बाकी है, आज आप और आपका टीम के लिए आपको गोल सेट करना बहुत जरूरी है। बहुत सारे आपने इंफॉर्मेशन नॉलेज गोल सेटिंग के बारे में जब आपने जान लिया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हर कंपनी, हर सक्सेसफुल और हर तरीके का जो कंपनी जो होता है, एक साल जब होने में कंप्लीट होने में चालू हो जाता, आई मीन कंप्लीट होने में आ रहा है, जैसे 2020 से 2021 के लिए उसका गोल सेटिंग उसने सेट करेगा, उसका प्लानिंग वो करेगा कि 2021 में हमको क्या क्या करना है, हमारा कंपनी में क्या क्या प्रोडक्ट आना है, कैसे इसको मार्केटिंग करना है, कितना लोगों को प्रमोट करना है, कैसे लोगों का इनकम नहीं तो सैलरी को बढ़ाना है, ये हर चीज का गोल प्लानिंग उसने कर एंड ऑफ द ईयर वो करेगा। करने के बाद में 2021 में वो कोशिश करेगा कि हर दिन हमेशा कोशिश करेगी उसको इम्प्लीमेंट अचीव करने के लिए वो कोशिश करेगा, और एक बार अचीव किया नहीं किया तो भी उस साल का आखिरी में उसका परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन वो करेगा खुद। परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन मतलब क्या है, हो गया हमारा भी 11 महीना खत्म होने वाला है, बस सिर्फ एक महीना बच गया है, एक 11 महीना का अंदर मैंने क्या किया बिजनेस का अंदर, जो भी आज का आपका जो स्टेटस है, जो इनकम जो आपको जो मिलता है, आपका पिछले 11 महीना का परफॉर्मेंस का रिजल्ट है ना। अभी आपका इनकम चेक देख लो, उसमें क्या अमाउंट है, और आपका स्टेटस देख लो क्या है। इसलिए आज आप निर्णय लीजिएगा, बस वो स्टेटस नहीं, हमको उसमें आगे जाना है, ये इनकम नहीं है, उसका 2 गुना 3 गुना 4 गुना हमको इनकम 2021 में मुझे लेना है। बस पिछले 11 महीने में हमने प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे थे मगर ज्यादा लोगों को रजिस्टर नहीं किया, ये नेटवर्क बिजनेस है, सिर्फ प्रोडक्ट कंसम्पशन का नहीं है। अगर आपको सक्सेस होना है नेटवर्क इंडस्ट्री में, आपको लोगों को आपको ग्रुप के रूप में रजिस्टर करना बहुत जरूरी है, आपको नेटवर्क को बढ़ाना है। जब तक आप नेटवर्क नहीं बढ़ेगा, आप दूसरा कंट्री में आपका नेटवर्क नहीं घुसेगा, डेवलप नहीं हो जाएगा। इसलिए कि एक पिछले 11 महीना में आपने जो नहीं कर पाया जो चीज है, नेक्स्ट ईयर में या 2021 में आपको जरूर उसको पूरा करना है। उसका फाउंडेशन का काम, वो प्लानिंग गोल सेटिंग का काम आपको दिसंबर महीना में पूरा करना है। उसके बाद में आप फाइनल कीजिए 2021 में जनवरी से लेकर दिसंबर तक कितना लोगों को आप रजिस्टर करेगा, कितना लोग आपका ग्रुप का अंदर टीम का अंदर स्टेटस बढ़ेगा, इनकम बढ़ेगा, परफॉर्मेंस आपको इवैल्यूएट करना बहुत जरूरी है। इफ यू डोंट नो उसका वही उसका 3-4 स्टेटस आप देखिए, सिचुएशंस जो काम नहीं कर रहा है, बस वो अपने आप निकल जाएगा बिजनेस से। कुछ लोग ऐसे हैं बस सोता हुआ जैसे ही लाइक स्लीपिंग मोड में है। स्लीपिंग मोड मतलब क्या है, आप उसको इनवाइट करो प्रोग्राम के लिए, नहीं तो उसका घर में जाके आप प्रोडक्ट दे दो, नहीं तो और भी जो भी आप हेल्प करो, फिर भी वो आगे बढ़ने का क्षमता वो खुद ने को अपना आप नहीं है, वो स्लीपिंग मोड में रहता है। इसलिए सक्सेस होना बहुत मुश्किल है इस सब उनको, वो बहुत लेजी बन जाता। हर टीम का अंदर कभी कभी ऐसे एक दो आदमी आ जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब वो क्या करना होगा, अब वापस उसके पास चले जाओ,
रीस्टार्ट कर लो, बिजनेस को उसको समझाओ इसका पॉसिबिलिटी क्या है। अभी कोविड पैंडेमिक के सिचुएशन में बहुत सारे कंपनी अपना बंद कर लिया, बहुत सारे बिजनेस बंद कर लिया, बहुत सारे हजारों हजारों लोगों का नौकरी चले गया हर फील्ड में। बस एक ही अपॉर्चुनिटी अभी बाकी है, क्या कि आपका अभी के जो इनकम में आप स्टिक हो जाओ, नहीं तो अपना मुल्क में आप वापस चले जाओ। जब तक आप रीस्टार्ट नहीं करेंगे आपका बिजनेस, सेकेंड सोर्स ऑफ इनकम आप जब तक आप नहीं ढूंढेगा, सेकेंड सोर्स ऑफ सिक्योरिटी आपने क्रिएट नहीं करेगा आपके लिए और आपके परिवार के लिए, आगे का दिन, आगे अगले साल, आगे आने वाला साल बहुत मुश्किल का है। जो लोग सेकेंड रेसिडुअल इनकम डीएक्सएन के तरफ से जो एंजॉय कर रहे हैं, आप उसका लाइफस्टाइल आप देख लीजिएगा, उसको कोई चिंता नहीं है एंड ही इज एंजॉयिंग द फ्रीडम। हजारों लोग है मिडिल ईस्ट में, हजारों लोग हर दुनिया में, वो काम भी कर रहा है डीएक्सएन के तरफ से एक बहुत बढ़िया इनकम, 4 digit, 5 digit, 6 digit इनकम भी ले रहा है। इसका मतलब क्या है? ए सेकंड सिक्योर्ड इनकम, ए दूसरा ए सिक्योरिटी उसने क्रिएट किया। इसलिए मैं हर हमारा जो सुनने वाला का ऑडियंस को मैं यही बताना चाहता हूं, प्लीज आपका सेकंड इनकम सोर्स आप चालू कर लो, शुरू कर लो। अगर आप उसके बारे में आपने कैशुअल ले लिया, बस हर आदमी के ऊपर वो तलवार खड़ा है, बस आज नहीं तो कल वो गिरेगा। आपका परिवार पूरा आपके ऊपर डिपेंडेंट है, आपका फ्यूचर पूरा आपका प्लानिंग आपका निर्णय के ऊपर डिपेंडेंट है। इसलिए आप और टीम का आपका रीस्टार्ट करना बहुत जरूरी है। डीएक्सएन का अंदर आप रीस्टार्ट कर लो। रीस्टार्ट मतलब है कि गो आउट, घर में सोने का हरे हमेशा सी, आज आप मेहनत करेगा 2 घंटा 1 घंटा एक्स्ट्रा, बस 6 महीने का अंदर, 1 साल का अंदर, 2 साल का अंदर आपका जिंदगी में आपने सिक्योरिटी क्रिएट कर लिया। और एक मौका के लिए आप वेट मत करो, इसलिए कि पैंडेमिक कोविड इतना दुनिया को सबक सिखाया है कि हर कंपनी हर आदमी हर बड़ा छोटा हर आदमी सीख लिया है कैसे ये पैंडेमिक टाइम में सर्वाइव होना। बहुत सारे लोग एकदम टूट गया, कोई इनकम नहीं है, हजारों लोग गांव में चले गया, वहां पर कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है, फिर वापस सिटी में आने चालू किया। मर गए तो भी परवाह नहीं, पैंडेमिक में मर गए तो परवाह नहीं, हम काम करेंगे मेहनत करेंगे। मगर जो आदमी जो सेकंड सिक्योर्ड इनकम का प्लानिंग इसने पहले जो किया, जो आदमी डीएक्सएन कुछ दिन पहले चालू किया, उसका एक दूसरा सेकंड इनकम का सोर्स रेसिडुअल इनकम आना चालू किया और उसका परिवार उसका ऊपर निर्भर है, एकदम डिपेंडेंट है। इसके बारे में आपका सोचना, दूसरा लोगों को समझाना बहुत जरूरी है। अभी भी टाइम है आपके पास, अभी भी टाइम है आपके पास, प्लीज इसके बारे में आप सिर्फ सोचने का नहीं है, निर्णय लेके आपको आगे बढ़ना है, ताकि दूसरों सिर्फ आपका लाइफ में नहीं है और लोगों का जिंदगी में भी चेंजेस ट्रांसफॉर्मेशन आपको लेके आना और रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका हाथ पर है। अगर आप मेहनत करने का आपका इच्छा नहीं है, क्षमता नहीं है, बस स्लीप मोड में चले जाओ, हो सकता है 3 महीने 4 महीने के बाद में आपका नौकरी जाने के बाद में, इंशाल्लाह ऐसा किसी के भी नौकरी मत जाने, हर आदमी लोगों को नौकरी देने दो, मगर रिस्क कभी नहीं लेना। क्रिएट ए सेकेंड इनकम, ए रेसिडुअल इनकम क्रिएट कर लो प्लीज। ये आपको आपके टीम के अंदर नया जो ज्वाइन होता है, प्रोस्पेक्टिंग जब आप करेगा, नेटवर्किंग आप करेगा, लोगों को आप रजिस्टर करेगा, प्लीज उसको सिखाओ। वी आर टॉकिंग अबाउट ए सेकेंड इनकम, ए रेसिडुअल इनकम। आपका नौकरी कभी छोड़ने का नहीं है, जब तक उसका ऊपर आप निर्भर है, आपके परिवार निर्भर है, प्लीज उसको छोड़ने का नहीं है, मगर पैरेलली अपने सिक्योरिटी अपने परिवार के लिए क्रिएट कर लो, ताकि आप उसमें आपको कोई भी किसी तरीके से आपको प्रॉब्लम आ जाएगा, बस डीएक्सएन का सपोर्ट आपको हमेशा मिल जाएगा। हजारों लोगों को मिल रहा है, हजारों परिवार को मिल रहा है, सिर्फ सऊदी में नहीं है, सिर्फ मिडिल ईस्ट में नहीं है, पूरे दुनिया में। यही था डॉक्टर लिम ज्योजिन का विषय। ऐसा नहीं है कि हर आदमी को क्राउड एम्बेसडर बनने का प्लान नहीं था, मार्केटिंग प्लान तो बनाया, कॉम्पेंसेशन प्लान तो बनाया कि
हर आदमी, वो गरीब रहने दो, मिडिल क्लास रहने दो, अमीर रहने दो, वो हर आदमी सक्सेस बनने के लिए मार्केटिंग प्लान, कॉम्पेंसेशन प्लान बनाया हुआ है। और बहुत सारे गरीब लोग भी क्राउन एम्बेसडर बन गया है, मिडिल क्लास का लोग भी क्राउन एम्बेसडर बन गया है, अमीर लोग भी क्राउन एम्बेसडर बन गया है। क्राउन एम्बेसडर मतलब डेफिनेटली यू आर गोइंग टू बी वेरी रिच। लेट अस सी द नेक्स्ट स्लाइड। इसलिए गॉड सेटिंग ये बहुत यूजफुल मेथड है। ये मेथड आपका खुद का परफॉर्मेंस को आगे बढ़ाएगा नंबर वन, और दूसरे लोगों को मोटिवेट करने का क्षमता भी आपका गोल सेटिंग के अंदर है। एक डिजायरेबल, एक प्लान स्ट्रेटेजिकली बना हुआ है, एक ऑब्जेक्टिव है गोल सेटिंग, और बहुत स्पेसिफिक है, वो आप उसका मेजर कर सकते हैं, आप अचीव कर सकते हैं। जो भी गोल सेटिंग, जैसे आपको क्राउन डायमंड बनना है, सब अचीवेबल थिंग, मतलब देख सकते हैं, आप मेजर कर सकते हैं, कैसे हर महीना कितना लोग हमारे ग्रुप में आ गया, कितना लोग स्टेटस में पहुंच गया, कितना डायमंड ग्रो हो रहा है, कब वो डायमंड बनने वाला है। बस आपका 10 डायमंड आ गया नीचे डिफरेंट लाइन में, आप तो बन गया क्राउन डायमंड। अगर 20 आ गया, आपने बन गया क्राउन एम्बेसडर। ये आसान नहीं है, मगर उसके लिए आपको गोल सेटिंग बहुत जरूरी है। गोल सेटिंग मतलब इवन दो इट्स एन इंग्लिश टर्मिनोलॉजी, मगर ये कि आपको एक टाइम देता है, टाइम स्पेसिफिक प्लानिंग है ये। वो टाइम स्पेसिफिक प्लानिंग को आपको, आपको माइंड में आपको सीरियसली लेना है, आपको दिल के साथ आपको जोड़ना है उसका। जब तक ये आपके साथ, दिल के साथ आप जोड़ेगा नहीं है, उसके लिए आप टाइम इन्वेस्ट नहीं करेगा, ये अचीव करने का क्षमता आपके अंदर नहीं है। आप उसका हर हफ्ते में, हर महीने में जितना प्रोग्रेस हो रहा है उसको आप मॉनिटर नहीं करेगा, बस आपका कोई इसका कोई गोल सेट करने की जरूरत भी नहीं है। आप कोई स्टार्टर भी पहुंचने का चाहिए, हो सकता है बनेगा। स्टार एजेंट बनने के लिए कोई मुश्किल नहीं है, आपके नीचे के लोग काम करें तो भी आप स्टार एजेंट बनेगा, मगर स्टार रूप भी बनना है, डायमंड बनना है, क्राउन एम्बेसडर आपको बनना है, नेटवर्क आपको करना ही होगा। नेटवर्क मतलब क्या है, जितना हो सकता उतना कंस्यूमर्स को आपका टीम में लेके आना है। जितना कंस्यूमर को आप इंट्रोड्यूस कर लो, प्रोडक्ट कंस्यूम करने दो, बस अपने आप आपका कुछ दिन बाद में, हो सकता है 3 महीना, 6 महीना, 1 साल, 2 साल, 3 साल के बाद में आप क्राउन डायमंड बनेगा और क्राउन एम्बेसडर बनेगा। सो कंस्यूमर को आपको क्रिएट करना है। जब वो कंस्यूम करेगा प्रोडक्ट, उसका प्रोडक्ट 3 महीना, 4 महीने में उसका प्रोडक्ट उसको मुफ्त मिलने चालू करेगा, और आपका इनकम 3 गुना 4 गुना आगे बढ़ने का भी क्षमता है। गोल सेटिंग एक थियरी है मोटिवेशन करने के लिए, आपको मोटिवेट करने के लिए, आपको डायरेक्शन देने के लिए, आपको मंजिल कहां है दिखाने के लिए, और आपको उससे आप क्या हासिल करने वाला आगे वो आपको सिखाने का एक बड़ा स्ट्रैटेजी है गोल सेटिंग। ये बहुत जरूरी है वो आपके लिए और आपके टीम के लिए। आपको ये नवंबर महीना में 2020, एक दिसंबर महीना में आपका स्ट्रैटेजी बना है, 2021 में आपको मालूम नहीं है 2021 में कितना लोग अपना नौकरी खोएगा और अपना नौकरी छोड़ के मुल्क जाना पड़ेगा। अगर एक पैंडेमिक सिचुएशन अगर कंटिन्यू हो जाएगा, दोबारा रिसाइकल हो जाएगा, आपको तो पैंडेमिक तो अफेक्ट नहीं करेगा, इसलिए कि आप एक वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट, इम्यून बूस्टर प्रोडक्ट आपने इस्तेमाल कर रहा है। सो डोंट वरी अबाउट दैट वन, आप प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे हो, यू आर सेफ फ्रॉम द कोविड एंड पैंडेमिक। मगर आपका कंपनी वहां पर रहेगा नहीं रहेगा, कंपनी की एक्टिविटी रहेगा नहीं रहेगा आपको मालूम नहीं है, वो उसका आपके ऊपर कंट्रोल नहीं है इसका, सॉरी। इसलिए आपका स्ट्रैटेजी प्लानिंग आपको बनाना है। क्या है आपको क्या करना चाहिए 2020 दिसंबर में, इसका मतलब अगले महीने में आपको एक स्ट्रैटेजी आपको बनाना है, जिससे मैं स्लाइड में मैं आपको दिखा रहा हूं। दो आदमी क्यों आपको हर हफ्ते, नहीं तो 2 हफ्ते में, नहीं तो 1 महीना में 2 आदमी को आप इंट्रोड्यूस कर लो आपका टीम का अंदर, डायरेक्टली आपके नीचे। वो 100 PV नहीं तो 300 PV के प्रोडक्ट वो खरीदना चाहिए, नहीं तो इस्तेमाल करना चाहिए। जब तक वो प्रोडक्ट 100 PV के इस्तेमाल नहीं करेगा, खरीदेगा नहीं, उसका डिस्ट्रीब्यूटर बनने का, नहीं दूसरा लोग इंट्रोड्यूस होने का कोई
चांसेस नहीं है, कोई हक नहीं है, आगे बढ़ने का ही नहीं है। तो अगर ऐसे दो आदमी को इंट्रोड्यूस करेगा, एक स्ट्रैटेजी आपको दे, टास्क क्या है, बस आप 6x6 ट्रैवल प्लान कर लो, 6 लोगों को आप इंट्रोड्यूस करो, देन डुप्लीकेट दैट इन द 6, 1 महीने के बाद में आप स्टार एजेंट बनेंगे, स्टार एजेंट के आगे आपको पॉइंट, इतना पॉइंट एक्यूमुलेट हो जाएगी, आपका इनकम $200 से लेकर $300 तक आपको मिलने का उम्मीद है। नेक्स्ट है कि इसलिए कि यही आपका गोल, आपको स्टार एजेंट बनना है, स्टार डायमंड बनना है, ट्रिपल डायमंड बनना है, क्राउन डायमंड बनना है, क्राउन अंबेसडर। इसके लिए टाइम कितना चाहिए और इनकम कितना अप्रोक्सीमेट आपको मिलने वाला है और कितना लेवल को आपको आगे बढ़ना चाहिए, बस उसका एक स्ट्रैटेजी। अगर ये आपका अंदर इसको एक बार सोच लो, प्लान कर लो, देन टीम को धीरे धीरे आप बढ़ाने चालू कर लो। ऐसा नहीं सोचना कि बस हमने कोशिश किया कोई ज्वाइन नहीं हो रहा, नहीं। आज तक सऊदी अरेबिया का अंदर, नहीं तो मुल्क का अंदर, कोई भी मुल्क रहने दो, कोई भी मुल्क होने दो, डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री नहीं तो मल्टी लेवल मार्केटिंग इंडस्ट्री के अंदर दुनिया का 1% लोग भी अभी तक मेंबर नहीं बने, बाकी पूरा 99% लोग दुनिया में बैलेंस पड़ा है। और ऐसा कोई मुल्क नहीं है कि वहां पर कोई आदमी नहीं है बोल के, बस सिर्फ आपका कोशिश होना बहुत जरूरी है। अगर आप कोशिश करेगा, बस 6 लोग 10 लोग 20 लोग आपका टीम का अंदर रजिस्टर में चालू करेगा, एंड सपोर्ट देम, ट्रेन देम, नर्चर देम, हेल्प देम टू अचीव व्हाट दे वांट इन देयर लाइफ। उसके जिंदगी में क्या जरूरत है, उसके लिए उसका नीड क्या है, उसका आवश्यकता क्या है, उसको मालूम करके उसको आप सपोर्ट कर लो, एंड देन यू सी दैट वन, दैट पर्सन इज ग्रोइंग विद यू। अगर वो ग्रो करेगा, आपका इनकम बढ़ेगा, आपका स्टेटस बढ़ेगा। जब तक आप उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, आपका इनकम नहीं बढ़ेगा, आपको स्टेटस भी नहीं मिलेगा। सो इट इज लाइक विन विन सिचुएशन। हम सपोर्ट करेंगे इसलिए कि आज नहीं तो कल मुझे भी क्राउन एम्बेसडर बनना है, मुझे भी क्राउन डायमंड बनना है, मुझे भी $10,000-$20,000 हर महीने हमको कमाना है, हमको अपना मुल्क एक दिन फ्रीडम एंजॉय करके अपना मुल्क जाना है, हर मुल्क में मुझे सवारी करना, ट्रैवल करना है। इसलिए मुझे फ्रीडम बहुत जरूरी है। फ्रीडम मतलब फ्रीडम ऑफ टाइम, फ्रीडम ऑफ मनी, फ्रीडम टू ट्रैवल वेयरएवर यू वांट इन योर लाइफ। ये चीज डीएक्सन आपको प्रॉमिस कर रहा है, ऑफर कर रहा है, एंड वी आर एंजॉइंग। बस सेम कंपनी, सेम प्रोडक्ट, सेम सिस्टम, क्यों कुछ लोग क्राउन एम्बेसडर बन गया, क्यों कुछ लोग क्राउन डायमंड बन गया, क्यों कुछ लोग क्राउन स्टार डायमंड बन गया, बाकी सब वहां को वहां रह गया। आपका अंदर वो इच्छा, वो गोल, वो सक्सेस का, वो मंजिल पहुंचने का वो प्लान होना चाहिए। जब तक वो प्लान अपना आप नहीं लेगा, दिल से आप नहीं जोड़ेगा, उसका पूरा रिस्पॉन्सिबल आपका परिवार का आगे बढ़ने का वो पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका है। इसलिए ये अपॉर्चुनिटी, ये मौका को, डीएक्सएम जैसे एक अपॉर्चुनिटी को आप कभी छोड़ना नहीं, प्लीज। ये हमारा हम्बल रिक्वेस्ट है। कैसे आप सक्सेस हो जाएंगे, कैसे आपको एक लीडर बन के आपको आगे निकलना है, बस एक बार आपने स्टेटस बन गया, कोई भी स्टेटस रहने दो, बस तो आप स्टार रहने दो, रूबी रहने दो, आपका अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी आना चालू करेगा। हाँ, लीडरशिप का मतलब है कि दूसरा लोगों को अंदर सक्सेस पहुंचाने का, उसको सक्सेस की तरफ लेके जाने का रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेना, उसके लिए आपको लीडर बोलते हैं। इसको देखिए, उसके लीडर का अंदर क्या होना चाहिए ताकि आप और आपका टीम वो मंजिल तक, क्राउन एम्बेसडर तक और उसके आगे भी आप पहुंच सकते, ये जिंदगी सक्सेसफुल हो जाएंगे। हेल्थ, वेल्थ एंड हैप्पीनेस, तीनों कैसे, इसलिए आपके एक जैसे डॉक्टर लिम ने बहुत साल पहले उसने एक ड्रीम ले लिया था, उसका एक विजन था, वो विजन के साथ एक मिशन उसने बना लिया, वो मिशन में हमको जोड़ दिया पूरा। वैसा आपको भी आपका एक विजन होना चाहिए, एक मिशन होना चाहिए। वो मिशन है कि आपका नेटवर्क हर मुल्क में पहुंचना चाहिए, बस उसमें आप लोगों को जोड़ते जाओ। यू शुड बी अ करेजियस पर्सन, आपका अंदर उतना हिम्मत, इसलिए कि प्रॉब्लम जब आएगा
उसको ओवरकम करने का क्षमता और लोगों को साथ लेके जाने का लीडरशिप क्वालिटी और क्षमता। कभी कभी आपके लोग नीचे ऊपर आ जाएगा, उसको साथ पकड़ के आगे लेके जाने के जो क्षमता, वो निर्णय, वो विजन आपको होना चाहिए, करेज होना चाहिए, इंटीग्रिटी बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। ऐसे नहीं कि आज आपने डिरेक्शन के अंदर आ गया, आपका एक दूसरा एक चेहरा है, दूसरा एक जगह गया, आपने मार्केट किया, आप दूसरा एक पर्सनालिटी है, घर में पहुंच गया, आप दूसरा एक, नो, आपका अंदर कहीं भी आप चले जाओ, बस शुड बी ए वेरी चेंज ट्रांसफॉर्म्ड पर्सन, ए पर्सन विद लॉट ऑफ पॉजिटिव एटीट्यूड। उसका आपका इंटीग्रिटी, आपका अंदर का जो आप, वो एकदम रोल मॉडल होना चाहिए, ह्यूमिलिटी होना चाहिए, दूसरों को साथ लेके जाने का एक अनुभव होना चाहिए। स्ट्रेटेजिक प्लानिंग आपका लीडरशिप में एक बहुत बढ़िया एक पॉइंट है, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। आप ग्रो अप और आपका टीम आगे बढ़ रहा है, कैसे हो सकता सडनली वहां पर एक मुश्किल पड़ गया, एक प्रॉब्लम आ गया, कैसे उस स्ट्रेटेजी को बदलना है आपको, बदल के, इसका मतलब नहीं है डिएक्शन सिस्टम से आप अलग होके जाने का नहीं है, डिएक्शन के सिस्टम का अंदर रह के कैसे आप स्ट्रेटेजी को बदल के आगे निकलना है, उसके बारे में आपको निर्णय। बहुत आपका लक्ष्य एकदम तगड़ा शार्प एज होना चाहिए कि आपका फोकस कहां आपको पहुंचना है, कब पहुंचना है, कितने लोगों को लेके वहां पर पहुंचना है, उसके बारे में आपको अच्छा एक प्लानिंग फोकस होना चाहिए। कोऑपरेशन, कोऑपरेशन मतलब आपके टीम के साथ, क्रॉसलाइन के साथ, अपलाइन के साथ, डाउनलाइन के साथ, कंपनी के साथ, स्टॉक पॉइंट के साथ, दूसरे लीडर्स के साथ, दूसरे कंट्री में जो वर्क आ रहा है लीडर्स के साथ आपका कोऑपरेशन और टीम वर्क होना बहुत जरूरी है। इसलिए कि कहीं भी अगर आपको कोई तकलीफ पड़ेगा, आपको हेल्प करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए डीएक्शन का टीम हमेशा तैयार रहेगा। कोऑपरेशन बहुत जरूरी है। We'll go to the next slide and I will not take much time. Okay? ज्यादा आपके टाइम हम नहीं लेगा, बस अगले 5-10 मिनट में हम बंद कर देंगे। अब देखिए जबरदस्त लीडर बिल गेट्स, अगर आप उसका, इसे बहुत सारे लीडर्स है दुनिया में, अगर आप बिल गेट्स का हिस्ट्री देखेंगे, उसका शुरुआत कैसे रही, उसका मिडिल का जर्नी कैसे थी, आज वो कहां पर पहुंच गया, आज उसने क्या कर रहा है। As we looked ahead into the next century, अगर आगे का टाइम, आगे 10 साल, 20 साल, 30 साल अगर हम देखेंगे, लीडर्स विल बी दोस हु एम्पावर अदर्स। आपका ऊपर निर्भर है कि लोगों को लीडरशिप में लेके आ जाना और आपको उसका आगे बढ़ के एकदम सक्सेसफुल हो जाना। ये बिल गेट्स का सोच विचार थे बचपन से, एंड दैट्स व्हाई ही बिकम सो सक्सेसफुल उसका लाइफ में। एक आदमी को जीने के लिए, रहने के लिए कितना चाहिए, कितना बंगला चाहिए, कितना गाड़ी चाहिए, कितना पैसा चाहिए एक महीना रहने के लिए, बस उसके बहुत सारे आपको ज्यादा डीएक्शन के सिस्टम से आपको मिलेगा। देन यू कैन हेल्प अदर्स। आपको सक्सेस जो है दूसरा लोगों के अंदर आप डुप्लीकेट कर सकते हैं एंड यू बिकम वेरी सक्सेसफुल। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है, रोल मॉडल्स है डीएक्शन का अंदर, डीएक्शन के सिस्टम का अंदर। And that's what the powerful message and nowadays Dr. Lim Chujin is sharing with others. आपको क्या चाहिए डीएक्शन के अंदर से, बस वो सब कुछ ये सिस्टम के अंदर तैयार है। बस आप निर्णय लीजिए आपको कितना चाहिए, कब चाहिए, कहां तक, कितना लोगों तक आपको लेके जाना है, बस बस वही एक निर्णय बाकी है। इसलिए गोल सेटिंग आपको एक महीना में अंदर, दिसंबर के अंदर आपको करना होगा, ताकि 2021 से लेके आगे आपके जो जर्नी है इतना सक्सेसफुल हो जाए, आप इतना एक पावरफुल ग्लोबल लीडर बन के आप बन के आए, ताकि हजारों लोगों के जिंदगी में एक चेंज, ट्रांसफॉर्मेशन लेके आ सकते हैं। कितना दिन हम मेहनत करेंगे और किसी के लिए, कितना दिन हम ये मुश्किल हम झेलेंगे दूसरे लोगों के लिए, बस अभी से आप चालू करो, प्लान कर लो, आप आपके परिवार के लिए, आपके दोस्त के लिए आप मेहनत करेंगे, थोड़ा टाइम आप सैक्रिफाइस कर लो, थोड़ा मेहनत आप हर दिन चालू देने चालू कर लो,
अब देखो आप और आपका टीम कैसे आप सक्सेस हो जाएंगे। ये अपॉर्चुनिटी, ये मौका आपके पास है। पचहत्तर हर महीने आपसे कुछ पैसा लेने वाला होगा, मगर अपॉर्चुनिटी जब तक आप उसको नहीं देगा, उसका गरीबियां, उसकी जरूरतें, उसको खुद पूरा करना बहुत मुश्किल पड़ेगा। इसलिए इनवाइट हिम, उसको बुलाओ, अपॉर्चुनिटी उसको दे दो। कुछ लोग नो बोलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर 10 में अगर एक भी यस बोलेगा, बस आप सोच लो ऊपर वाला आपको जो मौका दिया है, अपॉर्चुनिटी दिया है, वो अपॉर्चुनिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी आप कंप्लीट कर रहे हैं। एंड गिव हिम एन अपॉर्चुनिटी, गिव हिम अ चांस टू डू द बिजनेस विद यू, एंड यू सी यू आर डेवलपिंग एंड क्रिएटिंग अनदर वन लीडर अंडर यू। आपको खुद को आप और लोगों के अंदर आप डुप्लीकेट कर लो, ताकि और भी बहुत सारे लीडर्स को आप क्रिएट कर सकते हैं। आपको क्राउन एम्बेसडर बनने के लिए कितना लीडर आपको चाहिए? बस 10-20 लीडर आपको चाहिए। कितना टाइम आपको चाहिए? हो सकता है 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, नो प्रॉब्लम, आप टाइम ले लिए, मगर आपका मकसद, लक्ष्य ये होना चाहिए कि बहुत सारे लोगों की जिंदगी में हम ट्रांसफॉर्मेशन, हेल्थ, वेल्थ और हैप्पीनेस हम लेके आएंगे, और उसको एक अपॉर्चुनिटी, मौका हम दे देंगे। हमारे लक्ष्य ये नहीं होना चाहिए कि बस हम उसको रजिस्टर करके हम छोड़ देंगे बोल के, नहीं। 100 PE के लिए कभी किसी को भी आप मेंबर नहीं बनाना, आप उसको मेंबर बनाना कि उसका जिंदगी में ट्रांसफॉर्मेशन हो जाए, वो एक बिजनेस एंटरप्रेन्योर, ए फ्री एंटरप्रेन्योर जैसे वो उभर के आगे आके दूसरा लोगों का जिंदगी में वो अच्छा रोशनी लेके आए, उसके लिए आपका कोशिश हमेशा होना चाहिए। इसलिए ऐसा एक बढ़िया रोल मॉडल बहुत सारे हमारे, मैं आपसे अनुरोध करता हूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज टेक इट वेरी सीरियसली। अभी भी आपका हाथ में टाइम है, अभी भी आपका नौकरी एक जगह में है। क्रिएट ए सेकेंड इनकम, क्रिएट ए सिक्योरिटी फॉर यू एंड फॉर योर फैमिली, एंड देन यू ग्रो इंटरनेशनली, सो दैट योर टीम, आपका जो टीम है, आपका मेंबर्स जो है दुनिया में हर जगह में, ये संघ का कहां कहां अपना बिजनेस पहुंच गया है, वो हर जगह में, हर मुल्क में आपका ग्रुप उधर पहुंच के हर जगह से जो है आपको इनकम, आपको और आपको परिवार का इनकम आना चालू करना चाहिए। सो इट इज अ ग्लोबल अपॉर्चुनिटी, इसको कभी भी आप छोड़ना नहीं चाहिए। डेफिनेट स्ट्रैटेजी के साथ आप आगे बढ़ो। बस 2020 तो निकल जा रहा है, बस एक महीना आपका टाइम है, बस आपका टीम के साथ आप बैठ जाओ, एक महीने के अंदर स्ट्रैटेजी बनाओ, गोल सेटिंग कर लो 2021 में उनके लिए आपको क्या गोल सेटिंग करना है, क्या सिखाना है, क्या स्ट्रैटेजी बनाना है, बस ऑटोमेटिकली आपका स्टेटस और आपका लक्ष्य में आप भी पहुंचाएंगे। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू ईच वन ऑफ यू, आपने जितना मुझे एक मौका अपॉर्चुनिटी दिया हमारा अनुभव एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए। अगर इसके बारे में आपको जो क्वेश्चन, जो भी सवाल है, आप जरूर आप पूछ सकते हैं। अगले 5-10 मिनट में हम उसके सवाल के जवाब देने के लिए कोशिश करेंगे। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट। ओके सर, थैंक यू।